हेलो गाइस, आज हमारे पास जो न्यू अर्टिगा गाड़ी है उसमें एंटी थेफ्ट सिक्योरिटी वो ऑन करने जा रहे हैं। किस प्रकार किया जाए वो तो आप वीडियो में देखोगे ही। और प्लस में जो नई ब्रीजा गाड़ी है और नई अर्टिगा गाड़ी है, जो भी हमारी जो नई नई गाड़ी आ रही है उसमें एंटी थेफ्ट ऑन करने का तरीका यही है। और ऑन ऑफ वहीं से बताऊँगा मैं इस वीडियो में। और आप ये भी देखोगे, ये ज़्यादातर हम वो चोरों के लिए, चोरों से बचाने के लिए एंटी थेफ्ट अलार्म ऑन करते हैं। जैसा कि भाई देख रहे हो हमारे पास अर्टिगा गाड़ी है। अर्टिगा गाड़ी में हम एंटी थेफ्ट वो ऑन करेंगे। किस प्रकार ऑन किया जाए, चोरों और डॉग से सेव करने के लिए करते हैं। जैसे गाड़ी पे आके बैठ जाती है डॉग तो उसको कैसे सायरन बजना लगे उसके ऊपर वीडियो है। सबसे पहले हमें, जैसे हमने इग्निशन ऑफ कर लिया है और लॉक कर रहे हैं हम गाड़ी। लॉक हो गई है हमारी गाड़ी। और उसके बाद पहले शीशा डाउन कर लेता हूँ। मैं पहले पर शीशा डाउन कर लिया, इग्निशन ऑफ करा और गाड़ी लॉक कर दी। गाड़ी हमारी लॉक हो गई। अब देखो जैसे हम अब शॉक कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे मारेंगे तो कुछ नहीं बज रहा, इतनी तेज मार रहे हैं, कुछ आवाज़ नहीं आ रही। तो ऑन कैसे करें, तो ऑन करने के लिए इग्निशन ऑन करेंगे। इग्निशन ऑन कर लिया है और उसके बाद हमारे राइट वाला प्रेस करना है। ये प्रेस करके रखना है। दोबारा प्रेस करके दोबारा रखना है। आ गया ये देखो। अब हमें जाना है, जैसे प्रेस करा तो हमारा आया ये, और राइट साइड को घुमाएंगे तो नीचे आएगा, और राइट को घुमाएंगे नीचे आएंगे, और ऊपर लेफ्ट को घुमाएंगे तो ऊपर जाएगा। तो हमारा जाना है, डिस्टेंस यूनिट आ गया, फ्यूल इकोनॉमी की लैंग्वेज आ गया, फ्यूल आ गया, और सेट सेंसर आ गया, क्लॉक आ गया, एंटी थेफ्ट लिखा आएगा, उसमें जाना है। एंटी थेफ्ट आ गया हमारा ये। और इसमें प्रेस करना है, एक बार प्रेस कर लेते हैं। प्रेस कर दिया। शॉक पे जाना है, फिर राइट से दबा के शॉक पे आ जाएंगे। इसे ऑन करना है, ऑन करेंगे। देखो ऑन हो चुका, सक्सेसफुल आ गया। फिर उसके बाद इग्निशन ऑफ कर लेंगे। शीशा डाउन कर लेता हूँ मैं पहले, इग्निशन ऑफ कर लेंगे, गाड़ी लॉक कर लेंगे। गाड़ी हमारी लॉक हो गई है। और आप देखना हाथ आ रहा है, हाथ आ रहा है, हाथ नहीं आ रहा आपका। कंटिन्यू बजता रहेगा। फिर दोबारा ये ऑन इसी कलर की रहेगा और ये दबाना है। ये अनलॉक करेंगे, इग्निशन ऑन कर लेते हैं। बस यही है। और ये जो हमारा पी मोड जो होता है वो बता देता हूँ। प्री वॉर्म, ये हमारा अभी प्री वॉर्म था। प्रेस करके रखा है हमने दोबारा। प्री वॉर्म में फिर दोबारा जाएंगे। प्री वॉर्म दोबारा बता देता हूँ। इकोनॉमी की लैंग्वेज आ गया, फ्यूल सेंसर आ गया। राइट से ट्विस्ट करना है, ये देखो ट्विस्ट करेंगे नीचे आता जाएगा। तो फिर दोबारा एंटी थेफ्ट में जाएंगे। शॉक सेंसर आ गया। शॉक सेंसर में हमें ऑन ऑफ करना है। ऑन कर लिया हमने, बैक जाएंगे। ये
पी मोड शॉक सेंसर पी है। शॉक सेंसर पी में हमारा प्री वार्म होता है। ये अभी हमने जो चालू करा प्री वार्म है। और एक शॉक सेंसर एफ है। ये ब्लास्ट लाइट आ रही है यार। प्री वार्म के बारे में बता दिया। और ये फुल ब्लास्ट है। फुल ब्लास्ट में एक बार प्रेस करेंगे, ये लेवल होता है हमारा, अपने मुताबिक आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें ये लेवल 9 पर सिलेक्ट है। और फुल ब्लास्ट में आप लेवल 15 पे जाएगा तो आपकी गाड़ी, जब आप लॉक कर दोगे गाड़ी तो पास से भी कोई गाड़ी जाएगी तो ये सायरन बजने लगेगा। तो इसलिए हम नहीं करेंगे, खाली 9 पे ही रहने देंगे। वही शॉक सेंसर सही है हमारा। और बैक जाने के लिए हम ट्विस्ट करके फिर वापस चले जाएंगे। प्री वार्म बता दिया। ये भी हमारा 14 पे होगा सिलेक्ट, कम से कम 14 पे सिलेक्ट है। इसको नहीं छेड़ेंगे। जैसी गाड़ी थी हम वैसे कर देंगे। कस्टमर की गाड़ी है, ऑफ कर देंगे हम। अभी बजेगा ही नहीं, कंडीशन ऑफ कर देंगे। हो गया भाई। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, और जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और धन्यवाद।